आज की जो होम्योपैथिक की कहानी है वो अशार की जुबानी मैं आपको पेश करने वाला हूँ। इस शेर के बाद इस शेर की दवा, कोई छींक खुलकर क्यों नहीं आती, कोई खांसी कज़ा क्यों नहीं होती, ये जो नज़ला सकल से बह रहा है इसकी समझ मुझे कतई नहीं आती। इस चीज़ को सुनने के बाद मेरा दिल करता है कि इस मरीज़ को पल्सटीला दे दीजिए, ये पल्सटीला का मरीज़ होगा।